السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة برادران الإسلام اس وقت میرا موضوع ہے ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسباب. محترم سامعین، یہ مہینہ اسلامی مہینوں کے اعتبار سے محرم الحرام کا مہینہ ہے. آج محرم الحرام کی 8 تاریخ ہے، بلکہ مغرب کے بعد ہم محرم الحرام کی 9ویں تاریخ میں داخل ہو چکے ہیں انڈیا کے اعتبار سے. محرم الحرام اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے، اس اعتبار سے ہم اس سے قبل ہجرت کے اعتبار سے 1441 سال گزر چکے ہیں، اب 1442 سال میں ہم داخل ہو چکے ہیں. اسلامی سال یا ہجری سال اپنے اندر بہت سارے اسباق رکھتا ہے. آج کے درس میں کچھ اہم اسباق کی طرف اشارہ کرنا میں مناسب سمجھتا ہوں. ہجری سال کا آغاز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے واقعے سے ہوا. ہجرت ایک وطن کو ترک کر کے دوسرے وطن کی طرف سفر کرنے کو کہتے ہیں. یہ ہجرت دین کی خاطر، اعلاء کلمۃ اللہ کی خاطر، اپنے دین کی حفاظت کی خاطر، انبیاء کی سنت رہی ہے. کئی انبیاء نے اپنے دین کی حفاظت کے لیے، دین کی نشر و اشاعت کے لیے، اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے ہجرت کی ہے. سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام، جنہوں نے تقریباً 900 سال تک اپنے قوم کو ایک اللہ کی طرف بلاتے رہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں فرمایا وما آمن معه الا قلیل، نوح علیہ السلام پر ایمان لانے والے بہت ہی مختصر لوگ تھے، بہت کم لوگ حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لے آئے. قوم کے لوگوں نے جب آپ کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو اپنی قوم سے، وطن سے ہجرت کرنے کا حکم دیا. حضرت نوح علیہ السلام اپنے متبعین کے ساتھ اپنے وطن سے نکل کر دوسری طرف ہجرت کر گئے. اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنے دین کی حفاظت کے خاطر، اعلاء کلمۃ اللہ کی خاطر، ابراہیم علیہ السلام نے بھی ہجرت کی. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والدین کو، وقت کے بادشاہ کو، اپنے والد کو، وقت کے بادشاہ کو، اور اپنے قوم کو مختلف طریقوں سے ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلاتے رہے، مگر قوم نے آپ کی بات ماننے کی بجائے آپ کو آگ میں ڈالنے کے لیے تیار ہو گئی. آپ کو آگ میں ڈالنا چاہیے اور آپ کو جلانا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ سے بچا لیا. اللہ تعالیٰ نے آگ سے کہا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، کیا آگ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا. آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نہیں جلا سکی، ابراہیم علیہ السلام آگ سے صحیح سالم محفوظ رہے. اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ انی ذاہب الی ربی سیہدین، دوسرے مقام پر قرآن مجید میں ہے انی مہاجر الی ربی،
मैं अपने रब की तरफ जा रहा हूं, मैं अपने रब की तरफ हिजरत कर रहा हूं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी अपने दीन की हिफाजत के खातिर, एलाए कलिमतुल्लाह की खातिर हिजरत की। और इसी तरीके से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी जब फिरौन और फिरौन के कौम का जुल्म और सितम मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर हद से बढ़ गया, तो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने मुत्तबईन समेत हिजरत करने का हुक्म दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने मुत्तबईन को लेकर, अपने कौम को लेकर रातों रात मिस्र से निकल पड़े। तो गर्ज ये हिजरत अंबियाए किराम की सुन्नत है। जब अल्लाह के नबी मबूस हुए, आपको नबी बनाया गया, आप घबराए हुए थे पहली वही की वजह से, पहली वही के बाद आप घबराए हुए थे। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा जो आपकी पहली बीवी है, उन्होंने आपको बड़ी तसल्ली दी। मजीद तसल्ली के लिए वरका बिन नौफल के पास ले गई। वरका बिन नौफल जो एक ईसाई आलिम है, ईसाई आलिम थे, उन्होंने सारी गुफ्तगू सुनने के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी दी और साथ में ये भी कहा कि अल्लाह ताला ने आपको अपना नबी मुकर्रर कर लिया है। जो फरिश्ता आपके पास आया था ये तो वही फरिश्ता है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह का पैगाम लेकर आता था। फिर हजरत वरका बिन नौफल ने आपसे कहा कि आपकी कौम आपको अपने वतन से निकाल देगी, आपको अपने इस वतन से हिजरत करना पड़ेगा। अल्लाह के रसूल ने ताज्जुब से पूछा, अब मुखरिजीहुम, ये मेरी कौम के लोग जो मुझे सच्चा और अमानतदार कहते हैं, सादिक और अमीन कहते हैं, मुझ पर एतमाद करते हैं, हर मामले में मेरे पास अपने फैसले लेकर आते, मेरे फैसले को मानते भी हैं, क्या ये मेरी कौम मुझे अपने वतन से निकाल देगी? तो हजरत वरका बिन नौफल ने कहा कि हाँ, यही अंबिया की, यही अल्लाह की अंबिया के दरमियान सुन्नत रही है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दीन के खातिर, एलाए कलिमतुल्लाह के खातिर हिजरत करनी पड़ी। ये हिजरत का पहला सबक है। अल्लाह ताला के नेक बंदों को अपने दीन की हिफाजत के खातिर हिजरत करनी पड़ती है। इसी के खातिर, अपने दीन की हिफाजत के खातिर सहाबा इकराम ने भी हिजरत की। पहले तो हबशा की तरफ, फिर उसके बाद मदीने की तरफ सहाबा इकराम ने हिजरत की। ये हिजरत का सबसे पहला सबक है। हिजरत नबवी का दूसरा सबक यह है कि हिजरत मोमिन से कुर्बानी चाहती है। रिश्तेदारों की कुर्बानी, घर बार की कुर्बानी, वतन की कुर्बानी, हर चीज की कुर्बानी चाहती है। जब ईमान, जब मोमिन ईमान लाता है, ईमान कबूल कर लेता है, तो उसके लिए आजमाइशों का एक दौर शुरू हो जाता है। احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون, क्या लोग ये समझते हैं कि सिर्फ ईमान का दावा करने की वजह से उन्हें छोड़ दिया जाएगा, उन्हें आजमाया नहीं जाएगा? अल्लाह ताला कहता है कि हम जरूर आजमाएंगे। आजमाइश के मुख्तलिफ तरीके हैं। अल्लाह ताला की एक आजमाइश अपने नेक बंदों के लिए ये है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को जानो माल, घर बार, रिश्तेदारों से आजमाता है, जिसकी वजह से मोमिन को अपने घर बार को, अपने रिश्तेदारों को, अपने वतन को छोड़ना पड़ता है। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब ईमान ले आए, मक्का के लोगों ने आपको मक्के में आजादी के साथ दीन पर अमल करने नहीं दिया, आपकी आजादी छीन ली, तो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्का से निकल गए, मक्का से हिजरत कर गए। रास्ते में मक्का के एक बड़े सरदार इब्न दुगन्ना से मुलाकात हुई, हाल मालूम किया इब्न दुगन्ना ने, और हजरत अबू बकर ने जब ये कहा कि तुम्हारी कौम मुझे अपने दीन पर अमल करने की आजादी नहीं दे रही, इसलिए मैं हिजरत कर रहा हूं, तो इस मौके पर इब्न दुगन्ना ने कहा कि मैं तुम्हारी जमानत लेता हूं, चलो मेरे साथ, तुम अपने घर में रहकर आजादी के साथ अल्लाह के दीन की, अल्लाह के दीन पर अमल करो, अल्लाह ताला की इबादत करो। तो इस वक्त हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने दीन की हिफाजत के खातिर मक्का को छोड़ने के लिए तैयार हो गए। हजरत अबू सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब ईमान ले आए, मक्का में उनका रहना दुश्वार हो गया, तो अपनी बीवी उम्मे सलमा
और अपने छोटे दूध पीते बच्चे सलमा को लेकर मक्का से निकल पड़े। जब उम्मे सलमा के घर वालों को इस बात की इत्तला हुई तो दौड़े हुए अबू सलमा के पास आए और उन्होंने कहा कि अगर तुम जाना चाहते हो तो तन्हा जा सकते हो, हमारी बच्ची को तुम साथ नहीं ले जा सकते। आखिरकार उम्मे सलमा को मजबूरन उनके घर वालों ने रोक लिया। जब उम्मे सलमा को रोक लिया तो अबू सलमा के खानदान वालों ने उम्मे सलमा के खानदान वालों से कहा कि ये बच्चा तो हमारा है, हम इस बच्चे को तुम्हारे हवाले नहीं कर सकते। आखिरकार अबू सलमा के घर वालों ने सलमा को, जो कि दूध पीते बच्चे थे, उम्मे सलमा से छीन लिया। लेकिन इसके बावजूद हजरत अबू सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये सारी कुर्बानियां देने के लिए तैयार हो गए, बीवी से बिछड़ने के लिए, बच्चे से बिछड़ने के लिए तैयार हो गए। अपने दीन की खातिर उन्होंने इन तमाम को छोड़कर हिजरत कर गए। फिर उसके बाद उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने शौहर की जुदाई की वजह से रोती रही रोती रही। आखिरकार उनके घर वालों को उन पर तरस आई। एक साल के बाद उम्मे सलमा के घर वाले उन्हें छोड़ दिए ताकि ये भी हिजरत करके अपने शौहर के पास चली जाए। जब अबू सलमा के घर वालों को इस बात की इत्तला मिली तो उन्होंने बच्चे को उम्मे सलमा के हवाले कर दिया। उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वो पहली खातून नहीं, वो पहली औरत है जो हिजरत कर गई। अल्लाह के दीन की हिफाजत की खातिर सबसे पहले अपने वतन को छोड़ने वाली, अपने घर बार को, अपने रिश्तेदारों को छोड़ने वाली, अल्लाह की खातिर हिजरत करने वाली सबसे पहली औरत थी। तने तन्हा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मक्का से निकलकर मदीना रवाना हुई, मदीना हिजरत कर गई। गर्व हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और इससे पहले अबू सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इन तमाम कुर्बानियों को देकर अल्लाह के दीन की हिफाजत की खातिर हिजरत कर गए। हजरत सुहेब रूमी रज़ियल्लाहु ताला नाम के साथ ही रूम का लफ्ज लगा हुआ है, सुहेब रूमी। असल तो रूम के रहने वाले थे, मक्का आए, बड़े ताजिर थे, खूब इन्होंने कमाया। जब अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया तो ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए। जब ये हिजरत करने लगे तो मक्का के लोगों ने हजरत सुहेब रूमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रोक लिया और कहा कि जब तुम रोम से यहां पर आए, मक्का आए, गरीब थे, लाचार थे, तुम्हारे पास माल और दौलत नहीं थी, यहां पर आकर तुमने खूब माल कमाया, तो अब यहां से नहीं जा सकते। हजरत सुहेब रूमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इन लोगों से कहा, मक्का वालों से क्या कहा, अगर मैं अपना सारा माल तुम्हारे हवाले कर दूं तो क्या तुम मुझे मदीना की तरफ हिजरत करने की इजाजत दोगे? तो लोगों ने कहा कि इसी सूरत में तुम मक्का से निकल सकते हो, मदीना जा सकते हो। तो हजरत सुहेब रूमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपना सारा माल जो उन्होंने मक्का में आकर कमाया था अपने दीन की हिफाजत के खातिर मक्का वालों के हवाले कर दिया और तन्हा मदीना की तरफ रवाना हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस बात की इत्तला हुई तो आपने फरमाया कि रबी है सुहेब, सुहेब रूमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस तिजारत में उन्होंने खूब नफा कमाया। एक तिजारत तो सुहेब की वो थी जो उन्होंने मक्का में रहकर दुनिया के एतबार से की थी, इस तिजारत में उन्होंने खूब माल कमाया था। लेकिन जब अपने दीन की हिफाजत की खातिर हिजरत करना पड़ा तो सारे माल को मक्का वालों के हवाले करना पड़ा। बज़ाहिर ये तिजारती नुकसान था, माली नुकसान था, लेकिन अपने दीन की हिफाजत की खातिर ये माल जो उन्होंने मक्का वालों के हवाले किया, हकीकत में इन्होंने अल्लाह ताला से सौदा किया, अल्लाह से उन्होंने तिजारत की। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुहेब ने इस तिजारत में खूब नफा कमाया। तो ये उखरवी तिजारत थी जिसमें हजरत सुहेब को बड़ा नफा हुआ, बड़ा फायदा हुआ। तो ये दूसरा सबक है हिजरत नबवी का, हिजरत कुर्बानी चाहती है। तीसरा अहम सबक हिजरत नबवी का ये है कि हिजरत की वजह से एक मोमिन के अंदर अल्लाह ताला की मोहब्बत पैदा होती है। हिजरत में एक सबक हमारे लिए मोहब्बत रसूल का है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दर्स देती है ये हिजरत, खुसूसन हिजरत नबवी।
जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु आए और अपना मकसद बयान किया कि मैं मदीना की तरफ हिजरत करना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत सारे मुसलमान तन्हा या फिर दो दो तीन तीन या जमात की शक्ल में रात के अंधेरे में मक्के से निकलकर मदीना हिजरत कर रहे थे। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल, मैं भी हिजरत करना चाहता हूँ। सही बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल ने हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से कहा, अला बिस्लिक, थोड़ा इंतजार करो। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु समझ गए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अपने साथ इस सफर में साथ रखना चाहते हैं। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को अंदाजा हो गया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुझे हिजरत करने का शरफ हासिल होगा। फौरन हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु दो ऊँटनियाँ खरीद लिए, हिजरत से चार महीने कबल ही दो ऊँटनियाँ खरीद लिए और उन्हीं बेहतरीन तरीके से उनकी हिफाजत करने लगे, उनकी निगरानी करने लगे, ताकि वो सफर के काबिल हो जाएं, सफर में किसी किस्म की दुश्वारी और मशक्कत ना हो। जब अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म दिया, हजरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को इसकी इत्तला दी, तो सबसे पहले हजरत अबू बकर यही पूछते, अल्लाह के रसूल, क्या इस सफर में मैं आपका हम सफर बन सकता हूँ? तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि हजरत अल्लाह के रसूल ने कहा कि हाँ, इस सफर में तुम मेरे रफीक सफर होगे। हजरत आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है कि अल्लाह की कसम, फवल्लाही मा शअरतु क़त्तु क़ब्ल ज़ालिका अल-यौम अन्न अहदन यबकी मिन अल-फरह हत्ता रअयतु अबा बकर यबकी यौम इज़्न। सही बुखारी की रिवायत है, हजरत आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है, अल्लाह की कसम, मैंने इससे कबल कभी किसी को खुशी की वजह से रोते हुए नहीं देखा जैसा कि मैंने इस मौके पर हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को खुशी से रोते हुए देखा। जब अल्लाह के रसूल ने हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि इस सफर में तुम मेरे रफीक़े सफर होगे, तो हजरत अबू बकर को इस कदर खुशी हुई कि उनके आंखों से आंसू जारी हो गए। गौर करने का मकाम है, ये कोई मामूली सफर नहीं था, ये कोई आसान सफर नहीं था। इस सफर में हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को अच्छी तरीके से अंदाजा था कि मक्का के मुशरिकीन आपको कत्ल करने का मंसूबा बना चुके हैं, आपको कत्ल करना चाहते हैं। इसमें उनकी भी जान खतरे में थी, मगर उससे कहीं ज्यादा हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को आपसे मोहब्बत थी, अल्लाह के नबी से मोहब्बत थी। इस पुर खतर सफर में हजरत अबू बकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम सफर बनने के लिए खुशी खुशी तैयार हो गए। ये दरअसल अल्लाह के नबी से मोहब्बत की दलील थी, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत की अलामत थी। इस पुर खतर सफर में हजरत अबू बकर अल्लाह के नबी के हम सफर बनने के लिए तैयार हो गए आपसे मोहब्बत के खातिर। जब रवाना हुए, गारे सौर पर पहुंचे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे सौर में दाखिल होना चाहे, मुस्तदरक हाकिम की रिवायत है जिसे अल्लामा अल्बानी ने सही करार दिया है, हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गार में दाखिल होने से रोक दिया, खुद पहले दाखिल हुए और कहा कि अल्लाह के रसूल, पहले मैं गार में दाखिल होता हूँ और पूरी तरीके से उसकी सफाई कर लेता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि आप अंदर दाखिल हो कोई जहरीला कीड़ा आपको नुकसान ना पहुंचा ले। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु पहले गार में दाखिल हुए, सफाई करने लगे तो आपकी उंगली जख्मी हो गई और उंगली से खून निकलने लगा। ये अल्लाह के नबी से मोहब्बत थी, आपको चाहते थे कि किसी भी तरीके से कोई नुकसान ना पहुंचे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कदर मोहब्बत थी। हिजरत नबवी हमें भी ये सबक देती है, ये सफर हमें ये सबक देता है कि एक मोमिन के दिल में अल्लाह के नबी से वैसी मोहब्बत होनी चाहिए जैसी मोहब्बत हजरत अबू बकर को अल्लाह के नबी से मोहब्बत थी। और इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हिजरत का हुक्म हुआ तो अल्लाह के नबी ने हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि आज की रात तुम मेरे बिस्तर पर लेट जाओ। हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु भी खुशी खुशी इस मौके पर नबी के बिस्तर पर लेटने के लिए तैयार हो गए। क्यों? इसलिए कि हजरत अली को अल्लाह के नबी से सच्ची मोहब्बत थी। हालांकि वो भी जानते थे कि बाहर घर के अतराफ़
मक्का के नौजवानों का पहरा है। मक्का के नौजवान अपनी तलवारें लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंतजिर हैं कि जैसे ही आप अपने घर से निकले बैक वक्त सब के सब आपको कत्ल कर दे, आपको हलाक कर दे। लेकिन हजरत अबू अली रज़ियल्लाहु तआला ने ये बात जानने के बावजूद अल्लाह से सच्ची मोहब्बत, अल्लाह के नबी से सच्ची मोहब्बत की खातिर आपके बिस्तर पर लेटने के लिए तैयार हो गए। उधर अंसारी सहाबा का ये हाल था, जब अंसारी सहाबा को इस बात की इत्तला हुई कि अल्लाह के नबी मक्का से निकल चुके हैं, मदीना की तरफ रवाना हो चुके हैं, उनकी मोहब्बत का ये हाल था कि हर दिन दोपहर की सख्त गर्मी के बावजूद अपने घरों से निकलकर बाहर आते, मदीना के बाहर आते और आपका रात तक इंतजार करते, शाम तक आपका इंतजार करते और जब शाम हो जाती तो अपने घरों को वापस लौटते। ये मोहब्बत थी अंसारी सहाबा की। तो हिजरत नबवी हमें ये सबक देती है कि मोमिन को चाहिए कि अल्लाह के नबी से सच्ची मोहब्बत करे, क्योंकि अल्लाह के नबी से मोहब्बत ईमान का तकाजा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब इलैही मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन, तुम में से कोई भी शख्स उस वक्त तक मोमिन कामिल नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसके नजदीक उसकी औलाद, उसके माँ बाप और दुनिया के तमाम लोगों से बढ़कर महबूब ना बन जाऊं, सारी दुनिया के लोगों से बल्कि दुनिया की सारी चीजों से बढ़कर अल्लाह के नबी की मोहब्बत एक मोमिन के दिल में पैदा होनी चाहिए, तभी चलकर वो सच्चा और कामिल मोमिन हो सकता है। हिजरत नबवी हमें यह भी सबक देती है कि एक मोमिन के अंदर अल्लाह ताला पर कामिल तवक्कुल होना चाहिए। अल्लाह के नबी को अच्छी तरीके से मालूम था, अल्लाह ताला ने आपको हिजरत की हिदायत, हिजरत की इजाजत दी है तो अल्लाह ताला जरूर आपकी हिफाजत करेगा, ये आपको मालूम था। लेकिन उसके बावजूद अल्लाह पर आपका तवक्कुल देखिए किस कदर आपको तवक्कुल था अल्लाह ताला की जात पर। जब गारे सौर में आप थे, मुशरिकीन आपको तलाश करते हुए गारे सौर के दहाने पहुंच गए, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु परेशान हो गए कि अगर ये जरा अपनी नजरें नीचे कर ले तो इनकी नजर पड़ जाएगी हम पर और ये हमें गिरफ्तार कर लेंगे, घबरा गए। तो इस मौके पर अल्लाह के नबी ने तसल्ली देते हुए हजरत अबू बकर से कहा या अबा बकर मा ज़न्नुका बिइस्नैन अल्लाहु थालिथुहुमा, ऐ अबू बकर उन दो आदमियों के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है जिनके साथ तीसरा अल्लाह ताला हो, जिनके साथ तीसरी जात अल्लाह की हो। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अल्लाह के नबी के इस कौल को नकल करते हुए फरमाया, अल्लाह के नबी ने हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तसल्ली देते हुए फरमाया ला तहज़न इन्नल्लाह माना, गमगीन होने की जरूरत नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। ये अल्लाह पर तवक्कुल था, आपको पूरा यकीन था, आपको अल्लाह ताला की जात पर पूरा भरोसा था कि मुशरिकीन हमें कत्ल नहीं कर सकते, हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकते। जब आप गारे सौर से निकलकर मदीना की तरफ रवाना होने लगे तो जिन लोगों ने आपका पीछा किया उन पीछा करने वालों में सुराखा बिन मालिक भी थे। सुराखा बिन मालिक इस कदर आपके करीब हो गए, रावी कहते हैं कि सुराखा बिन मालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू या आप जो कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे वो सुनने लगे। लेकिन इसके बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराए नहीं, एक दुश्मन हमारे पीछे लगा हुआ है और हमें कत्ल करने के लिए हमारा पीछा कर रहा है। आप घबराए बगैर, परेशान हुए बगैर, पूरे तवक्कुल के साथ, पूरे यकीन के साथ आप अपने सफर की तरफ, आगे की तरफ रवा दवा हुए। ये दरअसल अल्लाह ताला की जात पर तवक्कुल था। अल्लाह के नबी का ये सफर हिजरत नबवी हमें ये सबक देती है कि हालात कितने मुश्किल क्यों ना हो, मोमिन को अल्लाह ताला की जात पर तवक्कुल करना चाहिए। असबाब को इख्तियार करने के बाद अल्लाह की जात पर तवक्कुल ये बहुत जरूरी है। अल्लाह की जात पर तवक्कुल हो तो फिर अल्लाह ताला की मदद जरूर आएगी, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। ये अल्लाह ताला का वादा है अपने मोमिन बंदों के लिए। सूरह मोमिन में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लदीना आमनू फिल हयाती दुनिया व यौम यकूमुल अशहाद, बेशक हम जरूर मदद करते हैं
अपने रसूलों की और मोमिन बंदों की इस दुनिया में भी और उस दिन भी जिस दिन गवाह खड़े होंगे यानी आखिरत के दिन। अल्लाह ताला का ये वादा है, इस दुनिया में अल्लाह ताला की मदद के मुस्तहिक अंबिया व रसूल और फिर अल्लाह ताला के नेक बंदे होते हैं। अल्लाह के नेक बंदों के अल्लाह ताला इस दुनिया में जरूर मदद करेगा, हालात कितने ही पुरखतर क्यों ना हो, दुश्मनों की कितनी ही मक्कारियां क्यों ना हो, दुश्मन मोमिनों को नुकसान पहुंचाने के कितने ही मंसूबे बना ले, लेकिन अगर मोमिन अल्लाह ताला की जात पर तवक्कुल करे तो अल्लाह ताला की मदद जरूर आएगी। हिजरत नबवी, हिजरत का ये सबक, हिजरत का ये सफर हमें सबक देता है कि अल्लाह ताला की मदद अल्लाह के नेक बंदों को जरूर आकर रहती है। हिजरत नबवी का एक अहम सबक मंसूबा बंदी है, प्लानिंग और मंसूबा बंदी किसी भी काम की कामयाबी के लिए बेहद जरूरी है, किसी भी काम की कामयाबी के लिए मंसूबा बंदी जरूरी है। वही फर्द इस दुनिया में कामयाब होता है, वही कौमें इस दुनिया में कामयाब होती हैं जो अपने काम की प्लानिंग करते हैं, मंसूबा बंदी करते हैं। बदकिस्मती से आज उम्मत मुस्लिमा दुनियावी एतबार से, उखरवी एतबार से अगर जिल्लत से दो चार है तो उसका एक बुनियादी सबक मंसूबा बंदी की कमी है। अल्लाह के नबी ने हिजरत के सफर में जो मंसूबा बनाया, मंसूबा बंदी की और प्लानिंग की, हम जरा गौर करके देखें। आपको यकीन था कि अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा, लेकिन आप अल्लाह ताला की मदद पर भरोसा करके यूं ही नहीं सफर किए, बल्कि आप अल्लाह ताला की मदद पर यकीन रखते हुए अपनी तरफ से जो कोशिश कर सकते थे, जो मंसूबा आप कर सकते थे, आपने वो मंसूबा किया और मंसूबा बंद तरीके से आपने सफर किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने हिजरत की इजाजत दी तो सबसे पहले इस इजाजत, इस सफर की के बारे में इत्तला देने के लिए आप हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर पहुंचे। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर आप हर दिन जाया करते थे, लेकिन इत्तला देने के लिए आप दोपहर के वक्त गए। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि ये वो वक्त है जो कि इस वक्त आप कभी हमारे घर नहीं आए थे इससे कबल, लेकिन आपने इस वक्त का इंतखाब क्यों किया, ये दरअसल आपकी मंसूबा बंदी का एक अहम हिस्सा था। दोपहर का वक्त आम तौर पर अरबों के लिए कैलूला का वक्त होता है, आराम का वक्त होता है। इस वक्त सड़कों पर, रास्तों पर लोगों की दौड़ धूप कम होती है, लोग अपने घरों में आराम करते रहते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक्त का इंतखाब इसीलिए किया ताकि लोगों को आपके इस सफर की इत्तला ना होने पाए, लोग आपको हजरत अबू बकर के घर जाते हुए देख ना पाए। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्लानिंग थी ताकि लोगों को आपके सफर की इत्तला ना हो। और जब आप हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला के घर पहुंचे तो आपने कहा कि यहां से जो ना उन तमाम लोगों को यहां से दूर कर दो, मैं एक अहम बात आपको बताने जा रहा हूं। यह भी एक मंसूबा बंदी का एक अहम हिस्सा था। आप चाहते थे कि आपके इस सफर की इत्तला किसी ऐसे आदमी को ना हो जो इसकी इत्तला दूसरों को कर दे और इस सफर के बारे में दूसरों को वाकिफ कर दे। इसलिए अल्लाह के नबी ने पहले पूरी तरीके से यकीन कर लिया कि हमारा ये सफर या इस सफर के बारे में किसी और को खबर नहीं होगी। जब यकीन हो गया तो अल्लाह के नबी ने हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस सफर के बारे में आगाह किया, इस सफर के बारे में इत्तला दी। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर पहले ही पहुंच गए और हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर के सदर दरवाजे से निकलने के बजाय पिछले दरवाजे से निकले ताकि लोगों को इसके बारे में इत्तला ना हो सके। और निकलने के लिए, मक्का से निकलने के लिए आपने रात का इंतखाब किया ताकि रात के अंधेरे में कोई आपको पहचान ना सके। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना का जो रास्ता था उस रास्ते की तरफ निकलने के बजाय जो मशरिक की तरफ से जो मक्का का रास्ता निकलता है
जो यमन की तरफ जाता है उस रास्ते से आप मक्का से बाहर निकलते हैं ताकि लोगों को आपके सफर के बारे में किसी किस्म की इत्तला ना, क्योंकि जब लोग मक्का में आपको नहीं पाएंगे तो लोगों को जरूर शिबा इस बात का ही होगा, शिबा इस बात का ही होगा कि आप मक्का से निकलकर मदीना ही जाएंगे, क्योंकि इससे कबल जिन लोगों ने भी हिजरत की थी वो मदीना ही गए थे। इसलिए लोगों को इस बात का खदशा हो सकता था, अंदेशा हो सकता था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की तरफ जा रहे होंगे, इसलिए लोग आपको तलाश करने के लिए मदीना के रास्ते की तरफ निकल पड़ेंगे। इसलिए अल्लाह के नबी ने मदीना के रास्ते के बजाय मक्का से यमन की तरफ जो रास्ता जाता है उस रास्ते की तरफ आप रवाना हुए ताकि कोई आपका पीछा ना कर सके। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंसूबा बंदी देखिए, गारे सौर में जाकर आप 3 दिन तक पनाह लिए ताकि लोग इन 3 दिनों में आपको तलाश करके मायूस हो जाए। जब पूरी तरीके से लोग मायूस हो जाए, थक जाए, तो आप 3 दिन के बाद वहां से निकलकर मदीना का रुख कर सके। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 3 दिनों में मक्का वालों से गाफिल नहीं रहे, बराबर आप उनकी खबरें लेते रहे। मक्का वालों की खबरें लेने के लिए आपने आमिर बिन फुहैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुकर्रर किया, हजरत अब्दुल्ला बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुकर्रर किया, अबू बकर के फर्जन अब्दुल्ला बिन अबी बकर रात के वक्त आपके पास आते, मक्का वालों की सारी खबरों से आपको वाकिफ कराते थे। और फिर ये सुबह होने से कबल मक्का वापस चले जाते और मक्का वालों के साथ सुबह करते। इस तरीके से मक्का वालों को आपके मक्का से निकलने की खबर ही नहीं हो पाती। और फिर सुबह के वक्त आमिर बिन फुहैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी बकरियां लेकर निकलते, जिसके 2 मकसद होते। एक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दूध फराहम करना ताकि उनके लिए ये गिज़ा का काम दे सके, और दूसरा मकसद आमिर बिन फुहैरा का ये होता कि हजरत अब्दुल्ला बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात के वक्त जो मक्का से चलकर गारे सौर गए हैं उनके निशानात को मिटाना, ताकि लोग निशानात को देखकर उनका पीछा करते हुए गारे सौर तक ना पहुंच सके। गर्ज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंसूबा बंदी थी। और फिर आपने इस सफर के लिए एक माहिर, सफर इस रास्ते को जानने वाले एक माहिर को आपने मुकर्रर किया, जिसको बता दिया गया कि 3 दिन के बाद वो गारे सौर के पास आए और वहां से एक ऐसे रास्ते से मदीना ले जाए जो रास्ता के आम रास्ते से हटकर हो, लोगों को वो रास्ता मालूम ना हो। अब्दुल्ला बिन उरैक जो कि एक माहिर दिल्लील था, रास्तों का माहिर था, उसे ये जिम्मेदारी दी गई। 3 दिन के बाद अब्दुल्ला बिन उरैक वहां पर पहुंचे, अल्लाह के नबी और हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लेकर वो मदीना रवाना हुए। तो ये प्लानिंग और मंसूबा बंदी थी जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी की हिफाजत फरमाई और अल्लाह के नबी मुशरिकीन से महफूज रहकर आसानी के साथ मदीना पहुंच गए। तो हिजरत नबवी का एक अहम सबक ये भी है कि हम अपनी इंफिरादी और इज्तिमाई जिंदगी में, इसी तरीके से दुनियावी और उखरवी जिंदगी में प्लानिंग और मंसूबा बंदी करें। ये प्लानिंग और मंसूबा बंदी किसी भी काम की कामयाबी के लिए बे इंतहा जरूरी है। हिजरत नबवी का एक अहम सबक ये भी है कि हिजरत एक वतन को छोड़कर दूसरे वतन की तरफ जाने को कहते हैं, तो इसी तरीके से हिजरत के एक मानी माफी और गुनाहों को तर्क करने के हैं। अल्लाह के नबी का इरशाद है, अल मुहाजिर मन हजरा मान अल्लाह अन, हकीकत में मुहाजिर हिजरत करने वाला वो शख्स है जो अल्लाह ताला के मना करदा चीजों से बाज आ जाए, अल्लाह की हराम करदा चीजों को तर्क कर दे, ये भी हिजरत का एक माना है। तो हकीकी मुहाजिर या मुहाजिर वो भी है जो अल्लाह ताला के मना करदा हराम करदा चीजों से बाज आ जाए, तो ये भी एक हिजरत के माने है। इसलिए एक मोमिन को चाहिए जो अपने आप को मुहाजिर कहलाना चाहता है, जो अपने वतन को छोड़कर दूसरे वतन को नहीं जा सकता, उसके लिए एक हिजरत ये भी है कि वो अल्लाह ताला के हराम करदा चीजों से बाज रहे। ऐसा शख्स भी अल्लाह ताला की नजर में मुहाजिर कहलाएगा
उसे भी अल्लाह ताला हिजरत का अजर व सवाब अता फरमाता है। हिजरत के एक माने ना फरमानों और गुनहगारों से, काफिरों से और मुनाफिकों से बाज रहना, उनसे ताल्लुकात उस्तुवार ना करने को भी हिजरत कहते हैं। अल्लाह के नबी से कहा गया वस्बिर अलामा यकुलून वहजुरहुम हजरन जमीला, के मुशरिकीन जो कुछ भी आपको तकलीफ दह, आपके हक में तकलीफ दह बातें कहते हैं, आप उन पर सब्र कीजिए, वहजुरहुम उनसे अलग हो जाइए, अच्छे तरीके से उनसे अलग हो जाइए। मोमिन को इस बात की तालीम दी गई कि वो काफिरों से, मुनाफिकों से, गुनहगारों से बाज रहे, गुनहगारों से दूर रहे, ताकि उनके असरात से महफूज रह सके। हिजरत का एक माना यह भी, हिजरत की एक तारीफ सही बुखारी में यह की गई है कि अल्लाह ताला की तरफ हिजरत की जाए, इन्नमल आमालु बिन्नियात व इन्नमा लिइम्रिइन मा नवा, फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही फहिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही, जिसकी हिजरत अल्लाह उसके रसूल की तरफ होगी तो गोया कि यही हकीकत में अल्लाह और उसके रसूल की तरफ हिजरत है, और ऐसे ही शख्स को हिजरत का हकीकी सवाब मिलने वाला है। हिजरत इलल्लाह यानी अल्लाह ताला की तरफ हिजरत का मतलब यह है कि हमारा अल्लाह ताला से गहरा ताल्लुक हो, हम अल्लाह ताला के अहकाम पर अमल करें, ऐसे काम करें जो अल्लाह ताला को पसंद है, ऐसे कामों से बाज रहे जो अल्लाह ताला को नाराज करने वाले, ऐसे कामों से बचना, ये भी हकीकत में हिजरत का एक अहम सबक है, ये भी एक तरह की हिजरत है। ये महीना मुहर्रमुल हराम का महीना है। इस महीने की बड़ी फजीलत आई है, अल्लाह के रसूल ने इस महीने को शहरुल्लाहिल मुहर्रम करार दिया। ये अल्लाह ताला का महीना है, अल्लाह ताला का मुकद्दस महीना है। सारे महीने अल्लाह ही के, तमाम महीनों का खालिक अल्लाह ही है, लेकिन खुसूसियत के साथ मुहर्रम के महीने को शहरुल्लाह कहकर इसकी अजमत और अहमियत को वाज़ेह किया गया। इस महीने के अल्लाह ताला के नजदीक बड़ी अहमियत है। ये उन चार महीनों में से है जिनको कुरान मजीद में मुकद्दस और मुहतरम कहा गया है, इन इद्दत अश्शुहूर इंदल्लाह इतना अशरा शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक अस्समावात वल अर्द मिन्हा अरबातुल हुरम, उनमें से चार हुरमत वाले महीने, मुकद्दस और मुहतरम महीने, जिनमें से एक मुहर्रम भी है, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम और रजब। ये चार महीने अल्लाह ताला की नजर में मुकद्दस और मुहतरम है, तो ये मुहर्रम का महीना भी उन्हीं में से है। तो ये महीना अल्लाह ताला की नजर में बड़ा ही मुकद्दस और मुहतरम है। इस महीने के रोजों की बड़ी फजीलत आई। सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया अफ़ज़लुस सियाम बाद रमज़ान शहरुल्लाहिल मुहर्रम, अल्लाह ताला के नजदीक रमजान के बाद सबसे अफजल रोजे अल्लाह के महीने मुहर्रमुल हराम के, मुहर्रम के रोजे ये अल्लाह ताला के नजदीक सबसे अफजल रोजे, और उनमें भी यौम आशुरा का रोजा, मुहर्रम की दसवीं तारीख को यौम आशुरा कहा जाता है। यौम आशुरा का रोजा ये अल्लाह ताला के नजदीक बड़ी फजीलत वाला, बड़े अजर सवाब वाला है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अहतसिबु अलल्लाह अन युकफ्फिरा सनतल लती क़ब्ला, मैं अल्लाह ताला से इस बात की उम्मीद रखता हूं कि जो शख्स इस महीने के इस दिन की यौम आशुरा के का रोजा रखेगा, यौम आशुरा का रोजा रखेगा, अल्लाह ताला उसके पिछले एक साल के गुनाहों को माफ फरमाएगा। तो अल्लाह ताला इस एक रोजे की वजह से, यौम आशुरा के दसवीं मुहर्रम के रोजे की वजह से अल्लाह ताला एक साल के गुनाह माफ फरमाता है। अल्लाह के नबी ने इस दिन रोजा रखा और सहाबा इकराम को इस दिन रोजा रखने का आपने हुक्म दिया बाद में, और ये वो दिन है जिसमें यहूद भी रोजा रखा करते थे। इस दिन की ताजीम यहूद भी किया करते थे, नसारा भी किया करते थे, और मुशरिकीन भी इस दिन की ताजीम किया करते थे। यौम आशुरा की, यौम आशुरा दसवीं मुहर्रम की फजीलत हजरत हुसैन की शहादत की वजह से नहीं, बाज लोग ये समझते हैं कि इस दिन मुहर्रम की दसवीं तारीख को हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला की शहादत भी इसलिए इस दिन की बड़ी फजीलत है, और बाज मुसलमान ये भी समझते हैं कि इस दिन जो रोजा रखा जाता है वो हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला से मोहब्बत की वजह से, ये बात नहीं है, बल्कि इसकी जो अजमत है, इसकी अजमत ये बहुत पहले से, इस्लाम से पहले से
मुशरिकीन भी इस दिन की का एहतराम किया करते थे, इस दिन रोजा रखा करते थे, यहूदी भी इस दिन रोजा रखा करते थे, नसारा यानी ईसाई भी इस दिन की अजमत किया करते थे, इस दिन की वो हुरमत का ख्याल रखते थे। तो ये दिन बड़ी अजमत वाला है, अल्लाह के नबी ने इस दिन रोजा रखा और इस दिन रोजा रखने का आपने हुक्म दिया। बाद में मुसलमानों को यहूदियों की ईसाइयों की अहले किताब की मुखालफत का हुक्म दिया गया, तो सहाबा इकराम ने अल्लाह के नबी से कहा कि हमें तो अहले किताब से मुखालफत का हुक्म दिया गया है और अहले किताब मुहर्रम की 10वीं तारीख को रोजा रखते हैं, यौम आशुरा का वो भी रोजा रखते हैं। तो अल्लाह के नबी ने कहा लइन बकीतु इला काबिल लअसूमन्नत्ता से, अगर मैं आइंदा साल जिंदा रहा तो जरूर मुहर्रम की 9वीं तारीख को भी रोजा रखूंगा। तो इस एतबार से हम मुसलमानों को चाहिए कि मुहर्रम की 9वीं तारीख और मुहर्रम की 10वीं तारीख को भी हम रोजा रखें। तो ये एक अहम चीज है। ये महीना मुहर्रमुल हराम का महीना इस्लामी साल का पहला महीना है और इस्लामी साल का आगाज हिजरत के वाकये से होता है। हिजरत के इस वाकये को बुनियाद बनाकर इस्लामी तारीख का, इस्लामी कैलेंडर का आगाज किया गया और इस्लामी सन का आगाज, इस्लामी तारीख का आगाज हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में हुआ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में जब इस्लामी ममलकत, इस्लामी हुकूमत बहुत बड़े इलाके पर फैल गई, मुख्तलिफ जगहों से बादशाह अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम खतूत आते थे या अमीरुल मोमिनीन की जानिब से मुख्तलिफ इलाकों के गवर्नरों को खतूत जाते थे जिनमें बसा औकात तारीख नहीं होती थी, मामलात को समझने में दुश्वारी होने लगी, तो बाद सहाबा इकराम ने मशवरा दिया जिनमें हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी हैं कि इसमें तारीख का एहतमाम हो और खुसूसन हमारी अपनी एक तारीख हो तो बेहतर होगा। ये मशवरा हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बड़ा पसंद आया। आपने किबारे सहाबा को जमा किया और उनसे, उनके सामने ये तजवीज रखी, सबसे मशवरा तलब किया, तो सब लोगों ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि मुसलमानों की अपनी एक तारीख होनी चाहिए, मुसलमानों का भी अपना एक कैलेंडर होना चाहिए। इत्तेफाक किया गया। अब दूसरा मसला ये था कि इस्लामी साल का आगाज, इस्लामी तारीख का आगाज किस वाक्य से किया जाए। बाद में बाद सहाबा इकराम ने मशवरा दिया कि इस्लामी तारीख का आगाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन से होना चाहिए, जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से ईसाई या नसारा अपनी तारीख का आगाज करते हैं। बाद ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से इस्लामी तारीख का आगाज होना चाहिए। तो वहीं पर बाद सहाबा इकराम ने यह मशवरा दिया कि इस्लामी तारीख का आगाज, इस्लामी कैलेंडर का आगाज हिजरत के वाक़े से होनी चाहिए। बहुत से असबाब की वजह से हिजरत के इस वाक़े को इस्लामी तारीख के लिए मेयार मुकर्रर किया गया और हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हिजरत के इस वाक़े को इस्लामी तारीख के लिए, इस्लामी कैलेंडर के लिए बुनियाद बनाया और हिजरत के इस वाक़े से इस्लामी कैलेंडर का आगाज हो गया। तो हिजरत का ये वाक़िया हमारे लिए बहुत ही अहम वाक़िया है। इस्लामी तारीख, ये इस्लामी तारीख को याद रखना ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन कितने अफसोस की बात है कि बहुत सारे मुसलमानों को अंग्रेजी तारीख तो अच्छी तरीके से याद रहती है मगर इस्लामी तारीख बहुत सारे मुसलमानों को याद नहीं रहती है, बल्कि बहुत से पढ़े लिखे लोगों को, अहले इल्म को इस्लामी तारीख याद नहीं रहती। ये दरअसल इस्लामी तारीख से हमारे ताल्लुक की कमजोरी की दलील है। इसलिए हमें चाहिए कि हम जहां पर अंग्रेजी तारीख को याद रखते हैं हम उससे कहीं ज्यादा इस्लामी तारीख या हिजरी तारीख को याद रखें और अपने जो भी अहम कागजात हैं हम उसमें इस्लामी तारीख का भी एहतमाम करें ताकि हिजरी सन का भी, इस हिजरी सन भी हमें याद रहे, इस्लामी तारीख का हम एहतमाम कर सकें। ये चंद अहम बातें थीं जिनको बताना मैंने मुनासिब समझा। इसी पर मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हिजरत के इस वाक़े से सबक हासिल करते हुए अपनी जिंदगियों में इन वाक़ियात से, इन हिजरत के इस वाक़े से जो भी दुरुस्त और असबाक हमें मिलते हैं उससे सबक हासिल करने के अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आखिर में मैं जिद्दा के दावा सेंटर का और खुसूसन शेख इनायतुल्लाह साहब उमरी मदनी हफिजहुल्लाह का
शुक्रिया बजा लाता हूं कि उन्होंने मुझे आप अपने इस प्रोग्राम में कुछ बातें कहने का मौका इनायत फरमाया। अल्लाह ताला आपकी दीन खिदमत को कबूल फरमाए और आपके इस सेंटर से दीन और मिल्लत की अल्लाह ताला तादेर खिदमत देता रहे। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।